फ्रेंड्स, आज मैं आपको डिफरेंस बताऊंगी कि क्रिम्पिंग मशीन से क्रिम्पिंग अच्छी होती है या प्रेसिंग मशीन से क्रिम्पिंग अच्छी होती है। साइड से प्रेस से करेंगे। पहले एक सिंपल चोटी गूंथ लेंगे। आप देख सकते हैं कि क्रिम्पिंग से कितनी अच्छी क्रिम्पिंग हुई है और चोटी से थोड़ी मोटी क्रिम्पिंग हुई है, इतनी अच्छी नहीं हुई है। तो बेस्ट क्रिम्पिंग है गाइस, आपको क्रिम्पिंग ही मशीन प्रेफर करूँगी।